हेलो दोस्तों, आज हम डिस्कस करेंगे फिजिकल एग्जामिनेशन ऑफ अ पेशेंट। जो पेशेंट हॉस्पिटल में एडमिट होते हैं उनका हमें फिजिकल एग्जामिनेशन करना है। और ये लेक्चर हम पढ़ते टाइम हम फोकस करेंगे इंट्रोडक्शन ऑफ फिजिकल एग्जामिनेशन, डेफिनेशन, पर्पस एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली मेथड ऑफ फिजिकल एग्जामिनेशन। तो आज का कंप्लीट लेक्चर पढ़ने के लिए बने रहिए लोकेश धीमान लेक्चर के साथ में। तो दोस्तों, लेक्चर शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, हमारे फंडामेंटल की सीरीज कंटिन्यू चल रही है। अगर आप फंडामेंटल के टॉपिक सभी को बहुत ध्यान से बेसिकली पढ़ना चाहते हो और कंप्लीट लेक्चर पढ़ना चाहते हो तो आप हमारी इस सीरीज को कंटिन्यू फॉलो कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले इंट्रोडक्शन ऑफ फिजिकल एग्जामिनेशन। तो फिजिकल एग्जामिनेशन पेशेंट का परफॉर्म किया जाता है जब पेशेंट हॉस्पिटल में एडमिट होता है, एडमिशन के टाइम, ताकि हम पेशेंट के जनरल स्टेटस जान सकें। और जनरल स्टेटस क्या कि उसका हेड का एग्जामिनेशन कर लें कि हेड पे कोई इंजरी तो नहीं है, कोई स्कार तो नहीं बना हुआ है, कोई चोट तो नहीं लगी हुई है, या फिर कोई ईचिंग रेडनेस तो नहीं है। ये सिर्फ हेड पर नहीं, चाहे नेक हो, चाहे थोरेक्स हो, चाहे एब्डोमन हो, चाहे हमारे लेग्स और हैंड हो, इन सब का एग्जामिनेशन करना है, इंक्लूडिंग वाइटल साइन ऑफ असेसमेंट। इन सभी का असेसमेंट हमें फिजिकल एग्जामिनेशन के अंदर करना होता है। यही इसका इंट्रोडक्शन है और यही हमारे नोट्स बोल रहे हैं। असेसमेंट ऑफ अ फिजिकल फाइंडिंग शुड कन्फर्म डाटा इन नर्सिंग हिस्ट्री। जब हम नर्सिंग हिस्ट्री कलेक्ट करते हैं तो उसमें फिजिकल एग्जामिनेशन असेस करना होता है। बेस लाइन इन्फॉर्मेशन इज ऑब्टेन ऑन एडमिशन। एडमिशन के टाइम पे बेस लाइन इन्फॉर्मेशन हम कलेक्ट करते हैं। प्रॉपर एग्जामिनेशन प्रोसीड लॉजिकल फ्रॉम हेड टू बी, स्टार्ट विद जनरल अपीयरेंस। हेड से स्टार्ट करते हैं और ये स्टार्ट करते हैं जनरल अपीयरेंस से। बीपी, पल्स, हैंड्स, नेक, हार्ट रेट, लंग्स, एब्डोमन, फीट एंड लेग्स, जैसे हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है, इसके बारे में जनरली असेस करना है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंटली डिस्कस करते हैं हम डेफिनेशन ऑफ फिजिकल एग्जामिनेशन। फिजिकल एग्जामिनेशन इज डिफाइंड एज कंप्लीट असेसमेंट ऑफ पेशेंट फिजिकल एज वेल एज मेंटल स्टेटस। तो पेशेंट के फिजिकल और मेंटल स्टेटस को असेस करने के लिए हम फिजिकल एग्जामिनेशन करते हैं। अब इसके पर्पस क्या क्या है, क्या क्या पर्पस होंगे फिजिकल एग्जामिनेशन के? फिजिकल एग्जामिनेशन टू अंडरस्टैंड फिजिकल एंड मेंटल वेलबींग ऑफ अ पेशेंट। नेक्स्ट पॉइंट है टू डिटेक्ट डिजीज इन अर्ली स्टेज। नेक्स्ट पॉइंट है टू डिटरमाइन कॉज एंड एक्सटेंट ऑफ डिजीज, बीमारी कितनी फैली हुई है। नेक्स्ट पॉइंट है टू अंडरस्टैंड एनी चेंजेस इन कंडीशन ऑफ डिजीज, डिजीज कंडीशन में क्या चेंजेस है, एनी इंप्रूवमेंट और रिग्रेशन। रिग्रेशन का मतलब होता है क्या कहीं डिजीज हमारी और वर्स तो नहीं हो रही है। नेक्स्ट पॉइंट है टू डिटरमाइन नेचर ऑफ अ ट्रीटमेंट और नर्सिंग केयर नीडेड फॉर द पेशेंट। टू कंट्रीब्यूट टू मेडिकल रिसर्च, मेडिकल रिसर्च में कंट्रीब्यूट करने के लिए। नेक्स्ट और लास्ट पॉइंट है टू फाइंड आउट वेदर पेशेंट इज मेंटली फिट और नॉट फॉर अ पर्टिकुलर टास्क। ये असेस करने के लिए कि कोई पर्टिकुलर टास्क को असेस करने के लिए पेशेंट मेडिकली फिट है या नहीं है। तो ये थे इसके पर्पस। अब मोस्ट इंपोर्टेंट डिस्कस करेंगे, जो हमने ऑलरेडी बोला है आपको कि सबसे इंपॉर्टेंट है मेथड ऑफ एग्जामिनेशन। और इस मेथड ऑफ एग्जामिनेशन में 4 स्टेप्स हमारे बहुत इंपॉर्टेंट है। और सबसे पहला पॉइंट है इसमें इंस्पेक्शन। तो दोस्तों, अगर इंस्पेक्शन की बात आती है, इंस्पेक्शन में हमें ऑन आइज ऑब्जर्वेशन करना होता है। हमें आंख से देखने पे क्या चीज़ें दिखाई दे रही हैं पेशेंट्स पे, तो उसका ऑब्जर्वेशन हमें करना है। जैसे इस इमेज में देखो आप, यहाँ पे 2 इमेज दिखाई दे रही है, इमेज ए एंड बी। इसमें पेशेंट्स का एब्डोमन आपको दिखाई दे रहा है और इस एब्डोमन में आप क्या क्या ऑब्जर्व कर सकते हो, आंख से देख के क्या असेस कर सकते हो। तो इसमें एक लाइन दिखाई दे रही है और ये जो लाइन दिखाई देती है वो जनरली दिखाई देती है प्रेगनेंसी के टाइम पे, जिसे बोलते हैं हम लीनिया नाइग्रा। तो लीनिया नाइग्रा इमेज बी में भी है, लेकिन बी के साथ साथ में क्या डिफरेंस है, यहाँ पे कुछ स्कार आपको दिख रहे होंगे। ये पिंक कलर के कुछ स्कार होते हैं, पिंक और व्हाइट कलर के यहाँ पे स्कार बने हुए हैं। ये जनरली प्रेगनेंसी के स्टेज में आते हैं, जब प्रेगनेंसी लेटर स्टेज में जाती है, तो इसको बोलते हैं स्ट्रिया ग्रेविडाrum। और जो लाइन आ रही है, लाइन दोनों में कॉमन है, इन दोनों लाइन को बोलते हैं लीनिया नाइग्रा। तो ये जिस मेथड से हम असेस करते हैं उसको बोलते हैं इंस्पेक्शन। बाकी इंस्पेक्शन में हम चेक कर सकते हैं कहीं एब्डोमन पे रेडनेस तो नहीं है, स्कार तो नहीं है, या फिर कोई लाइन या कोई स्पेशल मार्क या कोई सर्जरी का कोई मार्क हो। ये सब चीज़ें हम इस इंस्पेक्शन से चेक कर सकते हैं। अब एक बार नोट्स देख लेते हैं हम क्या क्या लिखा है हम लोगों ने। तो विजिबल एग्जामिनेशन ऑफ अ बॉडी इज कॉल्ड इंस्पेक्शन। इट इज अ ऑब्जर्वेशन विद अ नेकेड आई टू डिटरमाइन द स्ट्रक्चर एंड फंक्शन ऑफ बॉडी। इट मीन लुकिंग विद आई। It reveal any rashes, color, size, shape, contour और symmetry of a body part। ये सब चीज़ें हम इंस्पेक्शन के थ्रू
चेक करते हैं। उसके बाद बोला गया क्वालिटी ऑफ इंस्पेक्शन डिपेंड ऑन द टाइम स्पेंड बाय द नर्स और हेल्थ केयर वर्कर with the patient. The following principle should be kept in mind for making accurate inspection. जब हमें accurately inspection करना हो तो कौन से पॉइंट हमें ध्यान में रखने पड़ेंगे? गुड लाइट होनी चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट है इंस्पेक्ट ईच एरिया फॉर साइज, शेप, कलर, सिमेट्री, प्रपोर्शन एंड फाइंड आउट एनी डेविएशन फ्रॉम नॉर्मल। जो नॉर्मल चीज़ें होती हैं उससे कोई भी एबनॉर्मल चीज़ें आ रही होंगी तो हमें फाइंड आउट करनी है। जैसे हमने इस इमेज में देखा कि नॉर्मली स्कार प्रेजेंट नहीं होते हैं एब्डोमेन पे, अगर ऐसे कोई स्कार प्रेजेंट है तो वो हमें नोट डाउन करने हैं। नेक्स्ट पॉइंट है यूज एडिशनल लाइट फॉर एग्जामिनेशन ऑफ बॉडी कैविटी। कोई भी ओरल कैविटी है उसके लिए हम टॉर्च जैसे यूज करते हैं, नेसल कैविटी को हमें ऑब्जर्व करना होता है। नेक्स्ट पॉइंट है यूज सेंस ऑफ ओल्फेक्शन अलोंग विद द विजुअल टू डिटेक्ट एबनॉर्मलिटी। साथ साथ में ओल्फेक्शन की कहीं बैड ब्रीथ तो नहीं है क्लाइंट की, या फिर विजुअल कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, ये भी हम एग्जामिनेशन में इंस्पेक्शन में करते हैं। तो नेक्स्ट पॉइंट है पैल्पेशन। तो पैल्पेशन में जैसे कि इमेज बता रही है कि एक पेशेंट है, पेशेंट को एग्जामिन किया जा रहा है आफ्टर पैल्पेशन, कि एक हैंड को प्लेस किया हुआ एग्जामिनर ने पेशेंट के थोरेक्स एरिया पे और एग्जामिन करने की कोशिश करी है। तो एग्जामिनर टच एंड फील द पेशेंट बॉडी, पेशेंट की बॉडी को फील कर टच करके हमें एग्जामिन करना होता है। इट इज़ अ फीलिंग ऑफ अ बॉडी और पार्ट विद द हैंड टू नोट साइज एंड पोजीशन ऑफ ऑर्गन्स। हमें फील करने के, जैसे एग्जांपल हिपेटोमेगैली कभी भी कंडीशन होती है तो हिपेटोमेगैली लिवर के साइज को असेस करने के लिए हम पैल्पेट करते हैं, तो वो एक पैल्पेशन मेथड है। इन पैल्पेशन फिंगर पैड्स एंड नोट टू फिंगर टिप्स, हमें फिंगर पैड यूज करना है ड्यूरिंग पैल्पेशन। पैल्पेशन इज अ असेसमेंट टेक्निक इन विच एग्जामिनर फील with his finger, one or both hand, the degree of pressure applied during palpation। जो प्रेशर हमें अप्लाई करना है वो डिपेंड करता है कि हम किस पार्ट को फील कर रहे हैं। अगर हमें डीपर ऑर्गन्स को असेस करना है तो हमें डीपली पैल्पेट करना होता है। अगर हम ऊपर की तरफ वो एरिया को चेक कर रहे हैं तो हमें ज़्यादा पैल्पेशन करना नहीं है। सपोज करो कि हमें स्वेलिंग चेक करनी है, कोल्डनेस चेक करनी है, हॉटनेस चेक करनी है, स्किन की स्टिफनेस चेक करनी है, हार्डनेस चेक करनी है, तो हमें प्रेशर ज़्यादा देना नहीं है। लेकिन अगर इंटरनल ऑर्गन तो हमें पैल्पेट करना पड़ेगा तो हमें डीपली पैल्पेट करना पड़ता है। लाइक यूरिनरी ब्लैडर को अगर हमें पैल्पेट करना है, अगर उसके अंदर यूरिन फिल्ड हो गया हो तो हमें थोड़ा डीपली पैल्पेट करना होता है अच्छे से, कि कहीं पेशेंट का ब्लैडर फिल्ड तो नहीं है, फूला हुआ तो नहीं है। तो ये भी हम पैल्पेशन से असेस कर सकते हैं। प्रिंसिपल कौन से हैं जो हम पैल्पेशन के टाइम पे ध्यान में रखेंगे? फर्स्ट प्रिंसिपल है क्लाइंट शुड बी रिलैक्स एंड कंफर्टेबल, ऑब्जर्व नॉन वर्बल साइन ऑफ डिस्कम्फर्ट ड्यूरिंग पैल्पेशन। हो सकता है कि क्लाइंट को डिस्कम्फर्ट हो रहा हो और वो बोल ना पा रहा हो, तो ये भी ध्यान रखना है कि जो नॉन वर्बल साइन है डिस्कम्फर्ट के उसको हमें असेस करना है। नेक्स्ट पॉइंट है पैल्पेशन टू बी डन विद वार्म हैंड। जब पैल्पेशन करें तो हम कोल्ड हैंड उसको अप्लाई नहीं करेंगे, पेशेंट डिस्कम्फर्ट होगा तो हमें वार्म हैंड कर लेना है। शॉर्ट फिंगर नेल एंड जेंटल अप्रोच होनी चाहिए हमारी। नेक्स्ट पॉइंट है पैल्पेशन टू बी डन स्लोली एंड जेंटली। नेक्स्ट पॉइंट है फॉर लाइट पैल्पेशन द हैंड इज डिप्रेस अबाउट 1 सेंटीमीटर। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट हो सकते हैं हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। लाइट पैल्पेशन के लिए 1 सेंटीमीटर तक अपने हैंड को डिप्रेस करेंगे। डीपर पैल्पेशन के लिए हम 2.5 सेंटीमीटर तक डीपली पैल्पेट कर सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है यूज अप्रोप्रिएट पार्ट ऑफ हैंड फॉर डूइंग वेरियस पैल्पेशन। डिफरेंट टाइप के पैल्पेशन हमें करना हो तो वो अप्रोप्रिएट हम यूज करेंगे। नेक्स्ट पॉइंट है परकसन। परकसन हम परफॉर्म करते हैं अपनी फिंगर के साथ में, कि फिंगर के बीच में कुछ गैप बनाने के बाद में फिंगर पे टैपिंग करते हैं, उस मेथड को हम परकसन बोलते हैं। परकसन इज एग्जामिनेशन बाय टैपिंग विद अ फिंगर ऑन बॉडी टू डिटरमाइन कंडीशन ऑफ अ इंटरनल ऑर्गन। इंटरनल ऑर्गन को फाइंड आउट करने के लिए हम टैपिंग करते हैं। और टैपिंग कैसे करते हैं? जैसे हमने इमेज में देखा है कि अपने फिंगर को हमें वाइड करना है, वाइड करने के बाद उस पर टैप करना है हमें, तो ऐसा करने से हमें इंटरनल ऑर्गन की स्ट्रक्चर पता चल जाती है। इट इज़ एग्जामिनेशन टैपिंग बाय फिंगर ऑन बॉडी टू डिटरमाइन कंडीशन ऑफ अ इंटरनल ऑर्गन बाय द साउंड दैट आर प्रोड्यूस। कौन सा साउंड प्रोड्यूस होगा उस साउंड से हमें पता चल जाता है। इट इज़ डन बाय प्लेसिंग अ फिंगर ऑफ लेफ्ट हैंड फर्मली अगेंस्ट अ पार्ट ऑफ एग्जामिन्ड, टैपिंग विद द फिंगरप्रिंट और राइट हैंड। जैसे हम इमेज में शो हुआ है उसी को एक्सप्लेन किया गया इसमें। इट मीन स्ट्रिकिंग टैपिंग विद फिंगर। ये सब साउंड के बारे में एक्सप्लेन करता है जब हम परकसन मेथड
अप्लाई करते हैं तो। और जब परकसन हम मेथड असेस करते हैं तो इसमें कुछ साउंड आती है, तो इसमें रिजोनेंस के बारे में बताया गया है, साउंड के बारे में। अ लो पिच एंड लाउड साउंड हियर ओवर द नॉर्मल लंग साउंड। जब भी नॉर्मल लंग साउंड होगी तो हमें लो पिच एंड लाउड साउंड सुनाई देती है। नेक्स्ट है हाइपर रिजोनेंस कंडीशन। हाइपर रिजोनेंस कंडीशन कब होगी? वेरी लाउड, वेरी लो पिच साउंड लॉन्गर देन द रिजोनेंस। जो भी रिजोनेंस है इस रिजोनेंस से थोड़ा सा लॉन्गर साउंड ये होगी। एंड इज ऑफ बूमिंग क्वालिटी सिग्निफाई एम्फाइसीमा। अगर ये बहुत ज़्यादा हाइपर रिजोनेंस साउंड आ रही है तो ये एम्फाइसीमा कंडीशन को शो कर सकती है। तो हाइपर रिजोनेंस के बाद नेक्स्ट पॉइंट है टिम्पैनी। टिम्पैनी मतलब एक ड्रम लाइक साउंड हियर्ड ओवर द एयर फिल्ड टिश्यू सच एज गैस्ट्रिक एयर बबल। कभी भी एब्डोमेन में गैस्ट्रिक एयर बबल हो तो हमें जो साउंड सुनाई देगी वो टिम्पैनी साउंड यानी कि ड्रम लाइक साउंड हमें सुनाई देगी। उसके बाद डल साउंड, अ मीडियम पिच साउंड विद अ मीडियम ड्यूरेशन विदाउट resonance heard over the solid tissue such as heart and liver। तो हमें जो साउंड सुनाई देती है वो कैसी होगी? हार्ट और लीवर पे डल साउंड सुनाई देती है। एक पॉइंट है फ्लैट साउंड, हाई पिच साउंड विद शॉर्ट ड्यूरेशन विदाउट रिजोनेंस। तो इसमें भी फ्लैट में भी हाई पिच साउंड सुनाई देती है, शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए होगी लेकिन रिजोनेंस इसमें नहीं होगा। ओवर जो ये सुनाई देती है वो ओवर कंप्लीट सॉलिड टिश्यू सच एज हैंड एंड थाई। ये हार्ड टिश्यू है तो इन पर जो हमें साउंड सुनाई देती है वो फ्लैट साउंड सुनाई देगी। तो ये डिफरेंट टाइप की साउंड्स के बारे में हमने बात की है। नेक्स्ट पॉइंट है मेथड ऑफ परकशन, कि परकशन मेथड कितने टाइप से किया जाता है। तो इसके दो मेथड हैं। सबसे पहला है डायरेक्ट परकशन। डायरेक्ट परकशन और इनडायरेक्ट परकशन दो टाइप के होते हैं। तो डायरेक्ट परकशन परफॉर्म किया जाएगा स्ट्राइकिंग द बॉडी सर्फेस डायरेक्टली विद 1 और 2 फिंगर। 1 फिंगर और 2 फिंगर से हम डायरेक्टली पैल्पेट करते हैं, जबकि इनडायरेक्ट परकशन में हम पहले नॉन डोमिनेंट हैंड की फिंगर को प्लेस करते हैं, उसके बाद फिंगर पे टैपिंग करते हैं। दोनों में डिफरेंस देखो, डायरेक्ट परकशन में हम डायरेक्ट बॉडी पार्ट स्ट्राइक करते हैं, जबकि इनडायरेक्ट परकशन में हम एग्जामिनर के नॉन डोमिनेंट हैंड की फिंगर प्लेस करने के बाद फिर फिंगर पे प्लेस करते हैं। तो आप जो ये इमेज देख रहे हो कि जो एग्जामिनर है वह फिंगर को प्लेस करने के बाद में फिंगर पे टैपिंग कर रहा है, तो ये मेथड कौन सा है? इनडायरेक्ट परकशन। अगर ये फिंगर डायरेक्टली स्ट्राइक करता बॉडी सरफेस एरिया पे तो वो कौन सा परकशन होता है? वो डायरेक्ट परकशन होता है। इनडायरेक्ट परकशन के बारे में बोला है प्लेसिंग द मिडिल फिंगर ऑफ अ नॉन डोमिनेंट हैंड फॉर्मली अगेंस्ट बॉडी सरफेस एंड स्ट्राइकिंग द डिस्टल जॉइंट ऑफ नॉन डोमिनेंट फिंगर विद मिडिल फिंगर ऑन डोमिनेंट। डिफरेंस आप शायद समझ गए होंगे डायरेक्ट और इनडायरेक्ट परकशन में। नेक्स्ट पॉइंट है ऑस्कल्टेशन। ऑस्कल्टेशन एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है फिजिकल एग्जामिनेशन पर्पज से। जैसा आप इमेज में देख पा रहे हो कि एग्जामिनर असेस कर रहा है किसी बॉडी सरफेस एरिया को विद द हेल्प ऑफ स्टेथोस्कोप। ये स्टेथोस्कोप को प्लेस किया हुआ है और इससे एग्जामिनर फील कर रहा है बॉडी पार्ट को। तो इसीलिए यहाँ पे ये जो डेफिनेशन है इसमें, इट मीन लिसनिंग विद स्टेथोस्कोप या फिर प्लेसिंग ईयर अगेंस्ट बॉडी। बॉडी को डायरेक्ट प्लेस करते हैं हम अपने ईयर को बॉडी के पास में और तब इसको एग्जामिन करते हैं। इट रिवील्ड साउंड प्रोड्यूस विद इन द बॉडी ब्लड वेसल्स सच एज हार्ट बीट, बाउल साउंड। ऑस्कल्टेशन फ्रिक्वेंटली लाउडनेस क्वालिटी ड्यूरेशन ऑफ साउंड। जब भी हम ऑस्कल्टेट करते हैं तो हमें ध्यान रखना होता है कि किसी भी ऑर्गन्स की हम लाउडनेस को कैसे चेक कर रहे हैं, क्वालिटी या फिर उसकी ड्यूरेशन कैसी है, इसको भी हमें चेक करना होता है। जनरली हम हार्ट बीट को असेस करने के लिए लंग साउंड्स को और बाउल साउंड को असेस करने के लिए हम ऑस्कल्टेशन परफॉर्म करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है मैनिपुलेशन। तो ये 4 मेथड के बाद में नेक्स्ट पॉइंट हमारा एक पॉइंट और है जिसको बोलते हैं मैनिपुलेशन। मैनिपुलेशन भी एक फिजिकल एग्जामिनेशन की एक टेक्निक है। इट इज़ अ मूविंग ऑफ अ पार्ट ऑफ बॉडी टू नोटेड इट्स फ्लेक्सिबिलिटी। किसी भी बॉडी पार्ट की फ्लेक्सिबिलिटी को चेक करने के लिए हम मैनिपुलेशन परफॉर्म करते हैं। लिमिटेशन ऑफ अ मूवमेंट इज डिस्कवर्ड बाय दिस मेथड, कि किसी भी बॉडी पार्ट की मूवमेंट अगर स्टॉप हो गई हो, रुक गई हो, लिमिट हो गई हो तो उसको असेस करने के लिए हम मैनिपुलेशन परफॉर्म करते हैं। जैसे कि इसके लिए एक इमेज है, इमेज देख सकते हो आप कि इस इमेज में जो परफॉर्म किया जा रहा है कि स्पाइनल मैनिपुलेशन चेक किया जा रहा है कि क्लाइंट की बॉडी को जो स्पाइनल एरिया उसमें मूवमेंट प्रेजेंट है या नहीं है। कभी ऐसा होता है कि पेशेंट बहुत लंबे टाइम तक बेड रिडन होता है तो स्पाइनल मूवमेंट जनरली बहुत रिजिड हो जाता है, तो उस कंडीशन को जानने के लिए हम मैनिपुलेशन टेक्निक परफॉर्म करते हैं। इसके साथ साथ है टेस्टिंग ऑफ रिफ्लेक्स। रिफ्लेक्स को चेक करने के लिए द रिस्पॉन्स ऑफ अ टिश्यू टू एक्सटर्नल स्टिमुलाई इज टेस्टेड बाय मीन्स ऑफ परकशन हैमर, सेफ्टी पिन, विस्प ऑफ कॉटन, हॉट और कोल्ड वाटर। तो इन सब से भी हम रिफ्लेक्सेस को चेक करते हैं कि क्लाइंट रिस्पॉन्ड करता है नहीं करता।
तो दोस्तों ये थे 4 to 5 मेथड ऑफ फिजिकल एग्जामिनेशन। इसके बाद फिजिकल एग्जामिनेशन का हेड टू टो एग्जामिनेशन है जो हम कंटिन्यू नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे। तो फंडामेंटल के हमारी जो सीरीज़ है इस सीरीज़ को कंटिन्यू फॉलो करिए और कंप्लीट लेक्चर आप पढ़ सकते हैं। तो दोस्तों ये था आज का लेक्चर। आई होप ये लेक्चर आपके समझ आया होगा। अगर ये लेक्चर आपकी समझ आए तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलिए। थैंक यू सो मच एंड जय हिंद।